आज हम लोग जा रहे हैं एक मंगनी में। ये मेरा छोटा भाई है, इनकी साली साहिबा हैं, नईम खान साहब हैं ये मेरे छोटे भाई, और वो मेरी बहू बेटी है नईम खान की वाइफ। ये मेरी भांजी बेटी है, और इधर कोने में जो छुपी बैठी है ये नायरा खान, ये सो रही हैं, देखिए ये उठी हैं। तो आज का हमारा व्लॉग ये है मायरा खान, मेरी छोटी वाली बेटी, मेरे भाई की बेटी है, और मैं हूँ खान साहब किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये मेरा दूसरा व्लॉग है। हम लोग थोड़ा सा जल्दी आ गए हैं, इसलिए मेरी भांजी है, सॉरी ये मेरी भतीजी है, सबसे बड़े भाई की बेटी ईशा संजरी। ये मेरी बेटी का घर है, ये देखिए आप, ये देखिए आप यहाँ का इंटीरियर देखिए। तो हम लोग थोड़ा सा जल्दी आ गए हैं। ये मेरे बड़े भाई साहब का घर है, भतीजी है ईशा संजरी, और मैं आज उसके घर आया हूँ। हाय गाइस, ये मेरे चाचा हैं, इनका चैनल है खान साहब किचन करके। प्लीज़ उसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बहुत अच्छा है। और आप प्लीज़ जाइए, बहुत अच्छे अच्छे खाने इसके बने हुए हैं, सीखिए, बनाइए और अपनी फैमिली को और अपने सब फ्रेंड्स को खिलाइए। थैंक यू सो मच। थैंक यू बेटे, थैंक यू सो मच बेटा। ये मेरा नवासा है, गाड़ी लेके आ रहा है हम लोगों को छोड़ने के लिए। तो गाइस अब हम लोग अपनी बड़ी भाभी के यहाँ से जा रहे हैं, यहाँ हमें भी जाना है। गाइस ये मेरे भतीजे का बेटा है अली बाबा, ये और ये हमें हमारी लोकेशन पे छोड़ने जा रहे हैं प्यार से। ये देखिए कितनी चहल पहल है यहाँ पे। हम लोग वहाँ पहुँच गए हैं जहाँ हमें जाना था। ये देखिए आप, लड़के के घर आ गए हम लोग। सगाई की तैयारियाँ हो रही हैं। ये देखिए आप, ये लड़की के भाई हैं, लड़की के भाई हैं, ये पूरी फैमिली है लड़की की। और कैसे हो रिप्पू भाई? ये हमारे काका हैं रिप्पू भैया, आ जाओ। हम लोग पहुँच रहे हैं धीरे धीरे। नीचे नहीं दिख रहा है, नीचे नहीं दिख रहा है। देखिए गाइस पूरी तैयारी हो गई है। ये देखिए मेरी पोती आ गई है, मीरा रोड से आई है, इसकी अम्मी और ये लोग आ गए हैं, पापा इसके कल आएंगे। ये देखिए लड़की की बड़ी बहन है। ये हमारे सलीम भाई आए हैं मेरे। अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसा लग रहा है? गाइस ये हमारे जो लड़की हैं उनकी भाभी हैं ये, और ये मेरी बड़ी आपा हैं, और ये इनके हस्बैंड हैं बिट्टू आलम। देखिए ये देखिए, ये साहबजादे हैं। ये छोटी सी पौवा है गुंडे, ए गुंडी। देखो वीडियो बन गया, आपको वीडियो बन गया। ये हमारे जो भाई साहब हैं शाबुद्दीन साहब, इन्हीं की छोटी बहन है जी, इसकी आज सगाई है, तो ये उसी का व्लॉग है। शाबुद्दीन भाई कैसा लग रहा है आपको? बहुत अच्छा लग रहा है माशाल्लाह, बच्चा भी बहुत प्यारा है जी। और ये छोटे भाई है नबील, ये भी बहुत प्यारा बच्चा है, बहुत प्यारा बच्चा है। सारी रस्में हो चुकी हैं और लगभग अब क्या है कि सब लोग खाने पे जा रहे हैं, हम लोग भी खाने पे जा रहे हैं। फिर मिलते हैं आप लोगों को।
आज का व्लॉग हम यहीं बंद करते हैं, क्योंकि हमारा जाने का टाइम हो गया है, सारा कार्यक्रम हो चुका है। आपसे इजाज़त चाहते हैं। आपको ये व्लॉग मेरा कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक यू सो मच। फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।